Hello students, welcome to the class on current affairs, and in this class I will be dealing with the Kaleshwaram project. Now first of all we need to understand what is this Kaleshwaram project. Ye Kaleshwaram project kya hai and why it is important, and before that we need to understand the importance of irrigation in agriculture in India. See, when it comes to the irrigation, agar sinchai ka baat karte hain, we don't have lot of irrigation resources in India. About 40% of the agriculture is irrigated, but rest of the agriculture that we are practicing, it is rain fed. Rain fed ka kya matlab hai? Hum barish ke upar dependent hai for agriculture. And because of that, hamara productivity bahut kam hai agriculture mein. And because of that reason, hamare farmers bahut zyada suicide kar jate hain. And for that reason, hamare agriculture ka contribution girta ja raha hai. Now it is contributing only 14% to the GDP. Jab hamara desh azad hua, at that point of time, the contribution of agriculture was touching almost 50% of the GDP. So total desh ki kamai mein, jo krishi ka, jo agriculture ka share hai, it has come down from 50% to 14%. So that is a big problem for the Indian agriculture. Now specifically, I will be discussing with you the problem of the Telangana. See, when it comes to Telangana region, Telangana region is actually in the region where there is very less rainfall. Now if you take the case of, if you look at the map of India, this is basically, Telangana is actually lying here. So this is the region where Telangana is lying, and this is the region where no rainfall actually takes place. Very less quantity of rainfall takes place here. Another reason कि तेलंगाना के जो farmers हैं बहुत ज़्यादा suicide कर जाते हैं. अभी government एक नया irrigation project लेके आई है, उसका नाम है Kaleshwaram irrigation project Telangana government का. Now it is one of the biggest irrigation projects in the world. It is the biggest actually. Government will be spending around 1 lakh crore rupees on this project. This project has already commenced and it will be completely functional by 2026. तो कुछ साल अभी लगेंगे इस प्रोजेक्ट को कंप्लीटली होने में. नाउ इसमें गवर्नमेंट कर क्या रहा है थ्रू दिस प्रोजेक्ट? जितना गोदावरी का पानी है, गोदावरी के पानी को हम तेलंगाना तक पहुंचा रहे हैं. नाउ व्हेन इट कम्स टू द गोदावरी वाटर, अगर गोदावरी को बहती देखें तो सी लेवल से वो सिर्फ 100 मीटर ऊपर है गोदावरी. बट व्हेन इट कम्स टू तेलंगाना, तेलंगाना काफी हाइट पे है. तेलंगाना 250 से लेके 300 मीटर तक ऊंचाई में है और गोदावरी यहां पे बहती है. तो दैट इज वन ऑफ द रीजन कि जो गोदावरी है पूरा तेलंगाना रीजन को, तेलंगाना के 20-22 डिस्ट्रिक्ट को बाईपास कर जाती है. तो बाईपास करने की वजह से बहुत सारा तेलंगाना का रीजन ऐसा है जिसमें इरिगेशन फैसिलिटी कोई अवेलेबल नहीं है, बारिश भी बहुत कम होता है. नाउ व्हाट गवर्नमेंट विल बी डूइंग थ्रू दिस प्रोजेक्ट, जितना वो गोदावरी है, दो नदी मिलता है एक्चुअली, एक प्रणहिता है और दूसरा गोदावरी है. तो प्रणहिता और गोदावरी का जो कन्फ्लुएंस है, दैट इज एट कमलेश्वर प्रोजेक्ट. उस प्रोजेक्ट में क्या कर रहा है गवर्नमेंट, गवर्नमेंट विल बी लिफ्टिंग द वाटर फ्रॉम गोदावरी. हम लिफ्ट कर रहे हैं प्रोजेक्ट, एंड टोटल मिला के उसमें 7 बेंड दिए हैं प्रोजेक्ट में, और पूरे तेलंगाना रीजन तक ये इरीगेशन फैसिलिटी को प्रोवाइड करेगा. Now this is actually an engineering marvel. बहुत बड़ा achievement है ये वाला engineering का field में. And इस project का बहुत सारा criticism है. पहला criticism इसका है कि हम इतना पानी जो है वो diverge कर रहे हैं, उसे sedimentation में problem आएगा. जो गोदावरी नदी का flora है और fauna है उसमें problem आएगा. Another reason is ये economically sustainable नहीं लगता, क्योंकि हर साल लगभग 14,000 करोड़ रुपया चाहिए होगा इसको बेसिकली मेंटेन करने के लिए. दैट्स अ ह्यूज अमाउंट ऑफ मनी. बट एंड इसमें इसको, इस प्रोजेक्ट को चलाने के लिए बहुत बिजली चाहिए होगी. उसका क्या कारण है? क्योंकि पानी को आपको अपलिफ्ट कराना पड़ेगा. गोदावरी नीचे है एंड तेलंगाना हाइट पे है, तो तेलंगाना तक अगर आपको वो पूरा सिस्टम पानी पहुंचाना है तो आपको बहुत ज्यादा अपलिफ्टिंग कराना पड़ेगा. उसमें बिजली का बहुत ज्यादा यूज आएगा. लगभग 5,000
मेगावाट एनर्जी इसमें लग जाएगा, 4000 कुछ मेगावाट है टोटल, तो वो एनर्जी इसमें बहुत ज्यादा कंजम्पशन होने वाला है। बट दिस प्रोजेक्ट विल बी बून टू द तेलंगाना रीजन। इतना बड़ा प्रोजेक्ट पूरी दुनिया में कभी नहीं हुआ जहां पे हम पानी को इतने लार्ज स्केल पे अपलिफ्ट कर रहे हैं। सो बिकॉज इसमें बहुत सारी यूनिकनेस है इस प्रोजेक्ट में, एंड बिकॉज ऑफ दैट दिस इज इंपॉर्टेंट फ्रॉम यूपीएससी पॉइंट ऑफ व्यू। यूपीएससी 2020 के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये वाला टॉपिक, इसको बहुत अच्छे से कवर कर लीजिए। एंड इस प्रोजेक्ट का पूरा डिटेल मैप एंड फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन जितनी है, क्योंकि हम तो यहाँ पे सिर्फ एनालिसिस करने आते हैं इन क्लासेस में, करंट अफेयर क्लासेस में, अगर आपको फैक्ट्स चाहिए, एग्जैक्ट फैक्ट्स चाहिए, तो यू मस्ट विजिट द लिंक जो इस क्लास के नीचे हम डाल देंगे, आपको ब्रेनिया इस वेबसाइट पे ले जाएगा, वहाँ पे 2020 के सारे करंट अफेयर्स पड़े होंगे। चलिए, दिस वॉज ऑल फॉर द डे। बाय बाय, टेक केयर, हैव अ नाइस नाइस डे।